हिमाचल की वादियों में जब बर्फबारी होती है तो ऐसा लगता है मानो आसमान ने अपनी चादर को चांदी के रंग में बदलकर धरती पर फैला दिया हो। सफ़ेद रुई से गिरते वो बर्फ के फाहे जो हवा के संग झूमते हैं, मानो किसी शायर की कल्पना को साकार कर रहे हों। हर एक पेड़, हर एक शाख बर्फ की चादर ओढ़े किसी बुजुर्ग की दुआओं सा सुकून बांटता है। वो बहती हुई ठंडी हवा चेहरे को छूकर ऐसा एहसास देती है मानो प्रकृति खुद गले लगाने आई हो। नदियों का पानी जब बर्फ की परत के नीचे छिप जाता है तो लगता है जैसे वो भी इस अलौकिक सन्नाटे का हिस्सा बन गई हो, और पहाड़ों के बीच घिरी वो छोटी छोटी झोपड़ियाँ बर्फ की सफ़ेद चादर में लिपटी हुई किसी कहानी की किताब के पन्नों सी प्रतीत होती हैं। हिमाचल की बर्फबारी न केवल नज़ारों की बात है, बल्कि यह एक एहसास है, एक ऐसा एहसास जो मन को ठहराव देता है, सोच को नई उड़ान। जब सूरज की किरणें इस बर्फ से टकराती हैं तो ऐसा लगता है जैसे हीरे जड़े किसी विशाल गलीचे पर चल रहे हों। बर्फबारी का यह नज़ारा मानो कवियों के लिए एक दावत हो, जहां हर शब्द अपने आप में शेर बन जाए। बर्फबारी के दौरान पहाड़ों पर बसे गांव जैसे किसी स्वप्न लोक का हिस्सा हों। बच्चे बर्फ में खेलते हुए अपनी खिलखिलाहट से वादियों को संगीत देते हैं। उनकी मासूमियत और बर्फ की सफ़ेदी का मेल एक जैसी तस्वीर बनाता है जिसे शब्दों में पिरो पाना मुश्किल है। और वह सर्द शामें जब लोग लकड़ी के जलते अलाव के पास बैठकर गर्म चाय की चुस्कियां लेते हैं तो लगता है जैसे ठंड की हर सिहरन भी मीठी हो गई हो। बर्फीली वादियों में अलाव की गर्माहट और गुनगुने लम्हों का यह संगम दिल को एक अजीब सा सुकून देता है। हिमाचल की यह बर्फबारी जहां एक ओर ठंड का संदेश देती है, वहीं दूसरी ओर दिलों को गर्माहट से भर देती है। इसकी गोद में बैठकर महसूस होता है कि जिंदगी की असली खूबसूरती इन छोटे छोटे पलों में ही छिपी है। यहाँ की वादियों में खो जाना मानो समय की धारा को रोक देना। यहाँ का हर पल, हर दृश्य ऐसा है जिसे आप अपनी यादों में सहेज लेना चाहेंगे। आइए हिमाचल की इन बर्फीली वादियों में खो जाएं और इन अद्भुत नज़ारे को अपनी यादों में कैद करें। बर्फबारी के इस जादू में कहीं दिल की धड़कनें ठहर जाती हैं। हिमाचल की इन वादियों में हर सांस एक गज़ल बन जाती है। डीएनआई पर सबसे पहले खबरों की अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।